दोस्तों, क्या कभी आपने एलोवेरा के फूल के बारे में सुना है? अगर नहीं भी सुना तो आज की इस वीडियो में हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, जो एलोवेरा के फूल होते हैं वो बहुत ही चमत्कारी गुणों से भरपूर होते हैं। ऐसे में दोस्तों, इस जानकारी को हासिल करने से पहले कमेंट सेक्शन में हाँ या ना में उत्तर जरूर दें। क्या आपके घर में एलोवेरा का पौधा लगा है या फिर नहीं? दोस्तों, जो एलोवेरा के पौधे का फूल होता है वो एक पौधे में 2-3 साल बाद देखने को मिलता है। एलोवेरा की जितनी खासियत होती है वो इस फूल के अंदर ही होती है। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा है और उसमें फूल आ गया है तो आपके घर में बरकत होने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों, आपको अगर ये फूल मिल जाता है तो इसे लाल कपड़े में बांधकर माँ लक्ष्मी जी के आगे रखें शुक्रवार को, और जहां आपने फूल रखा हो उसी जगह बैठकर अगले शुक्रवार तक आपने ओम लक्ष्मी नमः का जाप करना है और अगले शुक्रवार इस फूल को कपड़े में समेट अपनी तिजोरी में रख देना है। बस इतना करने से आपके घर में माता लक्ष्मी का वास हमेशा हमेशा के लिए हो जाए।